गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ज़ुबैर समगल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से ठीक हूँ। आप सबकी दुआएं हैं। आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं, बेसिकली ये एक आप कह सकते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ये एक कंपैरिजन वीडियो होने जा रही है। JF-17 और इंडियन जो फाइटर जेट है तेजस, उसके दौरान बेसिकली इनके टेक्नोलॉजी के मुताबिक मतलब कि किस में कितना दम है, किस में ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, उसको लेकर आप को जो इस वीडियो का जो लिंक है, बेसिकली ये जो वीडियो है ये पाकिस्तान डिफेंस अपडेट वालों की वीडियो है। आपको इस वीडियो का जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाके विजिट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दें। मुझे पता है आप लोगों ने लाइक तो कर दिया होगा। लाइक के कोई पैसे नहीं है, फ्री है, बिल्कुल बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है। तो सब्सक्राइब करने के भी कोई पैसे नहीं है, कोई चार्जर नहीं है, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है, तो आप कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो चलें टाइटल की तरफ चलते हैं। JF-17 PFX फाइटर जेट वेज इंडियन तेजस, पाकिस्तान एडवांस टेक्नोलॉजी ब्लॉक 3 नेक्स्ट जनरेशन। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट। और पाकिस्तान की आन बान शान हमारे मुल्क की फिजाइया है जो किसी भी लिहाज से कम नहीं। JF-17 थंडर। पाक फिजाइया के माहिर पायलट्स तो पहले ही दुनिया पर अपनी धाक बिठा चुके हैं। दुश्मन उनकी महारत और फुर्ती से खौफजदा रहता है। अब पाक फिजाइया के तैयारों की भी दुनिया दीवानी होती जा रही है, जिसकी हालिया मिसाल पाकिस्तान और इराक के दरमियान होने वाला 1 अरब 80 करोड़ डॉलर का मुआहिदा है, जिसके तहत इराक। ये बहुत बड़ी पाकिस्तान की अचीवमेंट है, बहुत बड़ी कामयाबी है और बहुत बड़ी डील है पाकिस्तान के लिए, बहुत ज़बरदस्त। पाकिस्तान से 12 JF-17 थंडर तैयारे खरीदने जा रहा है। इस मुआहिदे ने भारतीय हुकूमत, फौज और मीडिया को हवास बाख्ता कर रखा है। अगर भारत के अपने लड़ाका तैयारे तेजस का मवाजना पाकिस्तानी JF-17 थंडर के साथ किया जाए तो भारतीय फिजाइया की परेशानी खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। जंगी माहिरीन का कहना है पाकिस्तान के JF लड़ाका तैयारे F-16 फैल्कन के जैसे ही हल्के वजन के हैं और इसी की तरह हर किस्म के मौसम में जमीन और हवा में निशाना लगाने की सलाहियत रखते हैं। इसके मुकाबले में तेजस अभी तक किसी जंगी मैदान में भी कोई कारकर्दगी नहीं दिखा सका, न भारतीय एयरफोर्स के सिवा। अच्छा, ये मैं क्या सुन रहा हूँ कि तेजस ने अभी तक कोई जंगी मतलब कि किसी भी जंग में हिस्सा नहीं लिया। यार ऐसा नहीं हो सकता, मुझे नहीं लग रहा कि तेजस ने कोई हिस्सा ना लिया हो। कम से कम चौथी दहाई है, इसको अभी तक कंप्लीट भी नहीं हुआ। हमसे कंप्लीट कर लेना चाहिए इंडियन एयरफोर्स को इसको। यार ये तो बड़ी अफसोस की बात है। दुनिया के किसी मुल्क की फिजाइया ने इसे खरीदने का रिस्क लिया है। वजह इसकी ये बताई जाती है कि भारत के MiG-21 की तरह तेजस के बारे में भी डर ये है कि ये भी एक उड़ता हुआ जदीद ताबूत है। जैसलमेर वाले फिजाई हादसे ने इन खदशात को मजीद तकवीत दी है। दोनों जंगी तैयारे तेजस और JF-17 तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइलों से आरास्ता है। तेजस की तरह ही JF-17 तैयारे में अपने अहदाफ को लॉक करके निशाना बनाने की सलाहियत मौजूद है, यानी ठीक अपने निशाने पर हिट करना। और इस हवाले से चीन और पाकिस्तान की एक्यूरेसी दोनों में फर्क शराकत से तैयार करदा JF-17 बहुत आगे दिखाई देता है। एक तरफ इराक समेत 5 ममालिक पाकिस्तान से JF-17 तैयारे खरीद चुके हैं, तो दूसरी तरफ भारतीय लड़ाका तैयारों तेजस को बतौर ट्रेनर तैयारे खरीदने के लिए भी दुनिया का कोई मुल्क तैयार नहीं हो रहा। चंद बरस कबल मलेशिया ने तेजस की खरीदारी के लिए भारत से जारी मज़ाकरात को खत्म करते हुए जनूबी कोरिया के ट्रेनर लड़ाका तैयारे FA-50 की खरीदारी का मुआहिदा कर लिया, जिससे भारतीयों की बहुत सुबकी हुई कि जो तेजस। ये तो बहुत बुरी न्यूज़ है ख़ास तौर पे तेजस के लिए कि अभी तक उसको किसी कंट्री ने नहीं ख़रीदा, और अगर कोई ख़रीदने की कोशिश भी करता है तो बाद में पता चलता है कि वो जो उसका इरादा जो है वो चेंज हो चुका है, वो नहीं ख़रीदने जा रहा तेजस को। तो इसमें आपकी जो खामियां हैं उसको दूर करना चाहिए आप लोगों को, और जो भी इसमें फॉल्ट हैं उनको आप रिवाइंड करें और उनको उससे निकालें, ताकि आप अपनी जो इस मार्केट के अंदर अपना नाम बना सकें।
इसको इसराइली और भारतीय टेक्नोलॉजी के इश्तराक का शाहकार करार देते हुए यानी कागजात की हद तक 4.5 जनरेशन का लड़ाका तैयारा साबित करने पर मुसर है। भारतीय रियासत राजस्थान के जिला जैसलमेर में हाल ही में एक हिंदुस्तानी पायलट ने इंतहाई गैर पेशावराना अंदाज में अफरा तफरी के साथ फुल फंक्शनल तेजस तैयारे से इजेक्ट किया और अपने तैयारे को आबादी पर गिरा दिया। इस वाक़े ने भी तेजस की आलमी मार्केट पर बहुत मनफी असर डाला है, जो पहले ही कुछ अच्छी नहीं थी। तेजस ने अपनी पहली परवाज सन 2001 में की, जबकि JF-17 की पहली परवाज सन 2004 में हुई। पाकिस्तान के JF-17 थंडर ने मुख्तसर अरसे में आलमी मार्केट में अपनी जगह बना ली और पहली परवाज के एक अशरे बाद ही दुनिया भर में होने वाले एयर शोज में हैरान कुन कारकर्दगी दिखाते हुए आलमी मार्केट में मकाम के खरीदार भी बना लिए। दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस हों या LOC पर पाक भारत फिजाई झड़पें, JF-17 की एक काबिले फख्र फुल ऑपरेशनल वॉर हिस्ट्री भी है। पाक फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर के इराक के कामयाब दौरे पर दुनिया भर की नजरें हैं और आलमी मीडिया में ये तबसरे जारी हैं कि पाक फिजाइया ने मुख्तसर अरसे में ट्रेनर्स और लड़ाका तैयारों की आलमी मार्केट में अच्छी साख बना ली है। भारतीय फिजाइया भी हसरत भरी निगाहों से इस विजिट को देखती रही, क्योंकि खुद भारत भी कुछ अरसा कबल तक तेजस तैयारों की इराक को फरोख्त के लिए मज़ाकरात करता रहा है, लेकिन यहाँ भी इसे जनूबी कोरिया के हाथों ही शिकस्त का सामना करना पड़ा था और इराकी फिजाइया ने भारतीय लड़ाका तैयारे तेजस को रद्द करके जनूबी कोरिया से 24 T-50 लड़ाका तैयारों की खरीदारी का मुआहिदा कर लिया था। अगर कभी JF-17 थंडर और भारतीय तेजस आमने सामने आ गए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा और यहाँ भी हमेशा की तरह रुसवाई ही भारत का मुकद्दर बनेगी इंशाअल्लाह। तो गाइज, आपने वीडियो देखी और एक कंपैरिजन वीडियो थी ये, जिसमें आप लोगों ने देखा कि JF-17 और तेजस के अंदर कितना ज़्यादा फ़र्क है। तो इससे जो भी तेजस के अंदर खामियां हैं उसको दूर करना चाहिए इंडियन एयरफोर्स को अपने फाइटर को लेकर। तो बाकी आपकी जो राय है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। जो भी न्यू मेंबर हैं, जो भी न्यू वीडियो पे आए हैं, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत शुक्रिया, जिन्होंने नहीं किया उनका भी शुक्रिया। अभी वो आने वाले टाइम में ज़रूर करेंगे। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।